मजाक मोटी चालाकी से लंबू के जेब से आईफोन निकाल लेती है। जहां ये लंबू की नींद लगी होती है, तभी अचानक मोटी मोबाइल में कुछ देखकर रोने लगती है। जहां लंबू अपना मोबाइल ना पाकर पूरा माजरा समझ जाता है और सो जाता है, जिसे ये मोटी जगाती है और मोबाइल में कुछ दिखाती है। लेकिन लंबू तो अब सोने का नाटक कर रहा होता है, जिससे मोटी इन लोगों को अपने पास बुलाती है। जहाँ ये लोग भी लंबू को जगाते हैं, लेकिन लंबू नहीं जागता। तो अब ये बंटा अपनी चालाकी से एक बाइक बुलाकर उसका हारान बजाता है, लेकिन फिर भी ये लंबू नहीं उठता। जिससे अब ये लोग एक ट्रक बुलाकर उसका भी हारान बजवाते हैं, लेकिन फिर भी लंबू नहीं उठता। जिससे अब ये सारे लोग परेशान होकर उसे बाइक पर बैठाकर समंदर के किनारे पर डाल देते हैं। जिससे क्या अब लंबू उठ जाएगा, उसे जानने से पहले प्लीज वीडियो को एक लाइक करके चैनल को सब्सक्राइब जरूर कर दीजिएगा। तो फिर भी लंबू